अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि आप खैरियत से होंगे। कैट्स के बारे में आपको कुछ इन्फॉर्मेशन देना चाहता हूँ। जैसे कि आपको पता है कि जो कैट्स है वो बायबिट के ऊपर जो है लॉन्च होने वाला है। ठीक है, बायबिट के ऊपर ये टोकन लिस्ट होने वाला है और इसके जो टाइम है वो 1 घंटा 18 मिनट रह गए हैं। ठीक है, तो जिन लोगों ने बिटकेट के ऊपर इसका विड्रॉ लगाया हुआ है ना, वो वेट करेंगे क्योंकि बिटकेट की तरफ से अभी कोई लिस्टिंग की अनाउंसमेंट नहीं आई। जैसे ही लिस्टिंग की अनाउंसमेंट आएगी तो वो भी आपको ग्रुप में मैं इन्फॉर्म कर दूंगा। ठीक है, अभी बिटकेट के ऊपर जो है इसकी प्री मार्केट सेल जो है वो ओपन है। तो प्री मार्केट में देखते हैं इसकी जो प्राइस है वो क्या चल रही है। तो उस हिसाब से हम कैलकुलेट करेंगे कि ऑलमोस्ट हमारा प्रॉफिट है वो कहाँ तक जा सकता है। ठीक है, बाकी भी यहाँ पर चल रहे हैं, लेकिन यहाँ पर जो कैट्स है उसका हम चेक करेंगे कि हमारा कितना यहाँ पर प्रॉफिट बन सकता है। तो यहाँ पर जो है 0.00030 जो है इसकी प्राइस फिलहाल यहाँ पर चल रही है। अगर इसकी लिस्टिंग प्राइस इसके आसपास रहती है या इतनी रहती है तो यहाँ पर हम अपना जो प्रॉफिट है वो इस तरीके से कैलकुलेट करेंगे। ठीक है, जो इसकी प्राइस होगी, अभी जो इसकी प्री मार्केट पर इसकी प्राइस चल रही है उसको हम मल्टीप्लाई बाय करेंगे, हमको जो टोकन है वो कितने मिलते हैं। अभी जिनके पास जो है बॉट में अगर 20,000 शो हो रहे हैं या 25,000 शो हो रहे हैं, अगर एक्चुअल में 1:1 अगर उतनी ही रहती है तो वो ही हमारे टोकन होंगे, एक्चुअल में होंगे। और उसके मुकाबले अगर देखा जाए तो इसकी प्राइस बहुत ही ज्यादा कम होने वाली। ठीक है, इसकी प्राइस बहुत ज्यादा कम है। तो अगर हम कैलकुलेट करें कि अब तक इस तरीके से कैलकुलेट करेंगे कि जो प्राइस चल रही है, तो इस हिसाब से हमारा अगर प्रॉफिट कितना बता, अगर हमारे 25,000 अगर हमारे पास पॉइंट्स हैं तो ऑलमोस्ट ये $22 तक का हमारा प्रॉफिट है वो यहाँ पर बन रहा है। तो जिसके यहाँ पर 20,000 है, अगर वो हमारे पॉइंट्स मिल जाते हैं, अगर पॉइंट्स वही टोकन में कन्वर्ट होते हैं तो यहाँ पर $18 तक का हमें यहाँ पर प्रॉफिट देखने के लिए मिल सकता है, जो कि काफी कम है, डॉग्स के मुकाबले बहुत ज्यादा कम है। ठीक है, तो जो डॉग्स ने किया वो ये नहीं कर पाएगा क्योंकि इसकी प्राइस ऑलरेडी बहुत ज्यादा कम है और ये भी इतना खास मुझे प्रोजेक्ट नहीं लगा। ठीक है, क्योंकि डॉग्स के पीछे एक अच्छी खासी सपोर्ट थी, नोटकॉइन की सपोर्ट थी, टेलीग्राम की खुद की सपोर्ट थी। ठीक है, तो कैट से जो हम इतना प्रॉफिट जो है एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि इतना प्रॉफिट ही हमें दे, या मे भी इससे कम भी हो सकता है। $18, $15, $10 इतना तक का प्रॉफिट हो सकता है। जिनको अगर 20,000 टोकन अलॉट होते हैं या 15,000 टोकन अलॉट होते हैं, वो इस तरीके से अपना जो प्रॉफिट है वो कैलकुलेट कर सकते हैं कि वो इतना उनको प्रॉफिट मिल जाएगा।